खुश आमदीद। आज हम चिकन कबाब बनाने का तरीका जानेंगे। प्याज 1 अदर, लहसुन अदरक का पेस्ट 2 चम्मच, हरी मिर्च 4 से 5 अदर, हरा धनिया कटा हुआ। अब उन सबको ग्राइंड कर लें। अब आधा किलो चिकन लें और ग्राइंड करके इसका कीमा बना लें। खुश्क मसाले, लाल मिर्च 1 खाने का चम्मच, हल्दी आधा चाय का चम्मच, गर्म मसाला 1 खाने का चम्मच, सूखा धनिया। अब खुश्क मसालों को कीमे के ऊपर डालकर ग्राइंड कर लें। अब कीमे को एक बर्तन में निकालकर मिक्स कर लें। इसमें 1 चम्मच घी डालकर अच्छी तरह मिक्स कर लें। अब इसको प्लास्टिक रब से अच्छी तरह ढांप कर आधा घंटे के लिए फ्रिज में रख दें। अब एक सीख लेकर उनके कबाब बना लें। अब फ्रायर पैन लें और इसमें 1 कप तेल डालें। अब आराम से कबाब फ्रायर पैन में डालें। अब एक तरफ चूल्हे पर कोयला रखें और इसको अच्छी तरह सुलाए लें। कबाबों को 5 से 7 मिनट दोनों तरफ से अच्छी तरह पका लें। अब थोड़ा सा एल्यूमिनियम पेपर लें और इसमें कोयला डालकर कबाब के साथ फ्रायर पैन में रख दें। कोयले पर 1 चम्मच घी डालकर फ्रायर पैन को 1 मिनट के लिए ढांप दें। अब 2 प्याज लें और उन्हें अच्छी तरह से लाल कर लें। अब कबाबों को एक डिश में निकाल लें और उन पर प्याज डाल लें। और ये जूसी चिकन कबाब तैयार है।